उषा कंपनी का पुराना मशीन है, बहुत जकड़ा हुआ मशीन था, तो बड़ी मेहनत लगा करके ये खुला है। ये नीडल बार है, बिल्कुल जाम था। ये प्रेशर फुट है, बिल्कुल जाम था। यहाँ पर ये कैरियर है, बिल्कुल जाम था। ये मशीन इस तरह से है, ये सब सभी जाम था, बिल्कुल जाम था। ये क्लियर हो गया, ये क्लियर हो गया।